तो देख सकते हैं अपन, ये पूरा सादा ईयरिंग है, इसकी डंडी लगी हुई है, कश्मीरी ईयरिंग है ये। और ये है अपना टूटा, इसकी जिसकी डंडी टूट गई है। अब हम इसको सोनी फिक्स के साथ कैसे रिपेयर करेंगे देखते हैं। पहले तो हम इसका ऊपर का सेक्शन फाड़ देंगे। इसमें हमारा ये एक एडहेसिव लिक्विड निकलेगा, ये स्पेशल डिज़ाइन लिक्विड है हमारे प्रोडक्ट के लिए। फिर हम इसको नीचे से, इसके नीचे के सेक्शन में 2 ग्लू हैं, पाउडर है एक्चुअल में इसके अंदर, पाउडर कैप्सूल्स हैं। इसको हमने काट लिया। इसके अंदर से ये हमारे निकलेंगे 2 पाउडर के कैप्सूल्स, कुछ ईयरिंग्स की डंडियाँ, ये जो कान के पीछे लगती हैं, और ये गोल्डन कैप्सूल और सिल्वर कैप्सूल। ये सिल्वर है, ये गोल्डन है आपका। ये एक्चुअल में बॉन्ड मैट्रिक कैप्सूल्स होते हैं। ये इसके पीछे डंडी है। अब हमें करना क्या है, ये जहाँ भी हमें करना है वहाँ पर हवा कम चले, इस बात का ध्यान रखना है। ये हमारा गोल्डन वाला हम पहले निकालते हैं। ये या तो ऐसे खुल जाएगा या आप इसको ऐसे काट भी सकते हैं। वैसे खोल लेना ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है, मैं आपको काट के ही बता रहा हूँ। ये कट हो गया। ये हमने थोड़ा सा यहाँ पर निकाला, इसको हमें काफ़ी ध्यान से करना है। ये हमारी डंडी रखी हुई है। अभी हम गोल्डन वाला जोड़ रहे हैं, इसलिए गोल्डन से बता रहे हैं आपको। ये जो लिक्विड है, ये दिख रहा है फेविक्विक जैसे, लेकिन ये अलग से बनाया हुआ है। ये लिक्विड है, ये हमने यहाँ पर अपना लिक्विड डाला। ये हमारी डंडी, ये थोड़ा सा फास्ट काम करना है एक्चुअल में, सूखता जल्दी है ये हल्का सा ऐसा मिक्स किया और ये इस तरह से ये लगा दिया। अब ये इंस्टेंट चिपक गया है। अब हमें इसको बढ़िया मजबूती देनी है, तो थोड़ा सा हम इस साइड लेंगे, पुराने वाले लिक्विड से दूर, जहाँ हमने पुराना किया था उससे थोड़ा सा दूर। ये मिक्स किया, ये इसको हमने ध्यान से, ये टूथपिक की मदद से करना ज़्यादा इजी होता है क्योंकि इससे ज़्यादा अच्छे से लगता है। इसलिए आप एक माचिस की काड़ी या टूथपिक कुछ भी ले सकते हैं। वो सूख गया हमारा। फिर हमने थोड़ा सा 2 बूंद यहाँ पे लिया, ये मिक्स किया। ये आप अपने हिसाब से जितनी आपको मजबूती देनी है आप एक्स्ट्रा लगा सकते हैं। इसमें कोटिंग कर दी हमने से, तो ये क्या है, फिनिशिंग भी थोड़ी अच्छी आ जाती है। थोड़ा सा और निकाल लेते हैं। वैसे वो बहुत अच्छे से जुड़ गया है, देख सकते हैं आप, प्रॉपर दिख भी नहीं रहा है। गोल्डन है तो गोल्डन ही जुड़ा है। फिर भी हम इसको एक बार और मजबूत कर लेते हैं। ये हमने मिक्स किया, ये हमने एक बार इसकी कोटिंग कर ली। क्यों है, ये डंडी काफ़ी पतली होती है, तो एक बार कोटिंग करना ज़्यादा अच्छा है, जिससे पेंच वगैरह अच्छे से लग जाते हैं। ये हो गया फाइनल। ये अब देखो नया, ये आपका पुराना वाला जो पहले से साजा था, ये हमने जोड़ा है प्रॉपर। कहीं से कुछ गर्म नहीं हुआ, सामने पीस में कोई इफेक्ट नहीं आया, प्रॉपर गोल्डन नए जैसा, बहुत मजबूत। ये देखो टूटने वाला भी नहीं है। मैं आपको पेंच लगा कर दिखाता हूँ। ये जुड़ गया है, ये पेंच लग गया, बहुत मजबूत। ये छोटे वाले पेंच भी लगा सकते हो आप, बहुत अच्छे पेंच हैं, प्रॉपर नया जैसा।